name is Amna Khan and I'm from 5th A BHS Neelam campus. Let's make a chicken salad. Come and I will show you ingredients of chicken salad. Come on. हमें चिकन सैलेड बनाने के लिए हमें चाहिए इंग्रेडिएंट्स कैबेज, टमाटो, आइसपर्ल्स, लेमन, cucumber, corn, olive oil, beans, boiled chicken, capsicum, carrot, and mayonnaise, black pepper and black salt. तो अब हम इनको मिक्स करेंगे. पहले हम कैबेज डालेंगे. तो कैबेज तो ऐसे कैबेज जल चुका है हमारे पास. और फिर हम डालेंगे टमाटोस. अब हम डालेंगे कैप्सिकम, डालेंगे कैरेट, फिर हम डालेंगे कुकुम्बर. अब हम डालेंगे आइसपर्ल्स.